अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, मैं बिलाल मिर्जा आपको वेलकम करता हूं बिलाल मिर्जाज वर्ल्ड के रूफटॉप एंड किचन गार्डनिंग चैनल। और दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और आपकी गार्डनिंग माशाल्लाह बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी। दोस्तों, गार्डनिंग के ऊपर तो हम वीडियो बनाते ही रहते हैं, सीडलिंग पे बनाते रहते हैं। आज जो है मैं आपको बताता हूँ, ये हमने अपने यहाँ पे, ये हमारा ओवरहेड वाटर टैंक है, इसके ऊपर हमने ये कुनालियाँ रखी हुई हैं। पंजाबी में हम कुनालियाँ कहते हैं और इसको आप एक तरह इंग्लिश में ट्रे भी कह सकते हैं। और ये आप देख रहे हैं, ये जो बड़ा सामने पड़ा है, ये एक दही का कूड़ा है। इसमें हम पानी डाल देते हैं परिंदों के लिए। और ये बड़े जो आपको रेड कलर का ट्रे सा बड़ा सा जो तसला नजर आ रहा है, इसके अंदर दाना डाल देते हैं कि हमारे पास जो है, हमारे इधर गार्डन के पास परिंदे वगैरह आए तो इनकी आवाज़ भी बहुत अच्छी लगती है। यहाँ पे मेरे पास शाम में, दिन में, सुबह में बहुत बर्ड्स होती हैं। चिड़ियाँ जो आके, ये मैं बेल अपनी जो लगाता हूँ, ये आके हमेशा खा जाती हैं। कुछ देखें पौधे इसमें बिल्कुल खाली होंगे, ये ग्रीन वाला खाली है, ब्लैक खाली है, ये खाली हो गया है, कोने में भी खाली है। तो ये आके इनको खाती रहती हैं। तो दोस्तों, इनके भी खाने पीने का ख्याल किया करें, कोशिश किया करें कि ये परिंदे हैं, बेज़बान जानवर है, ये आपका सदका जारिया में काउंट होता है, तो इनका भी खाने का ख्याल किया करें। आए तो चलें, अभी हम इनको पानी देंगे और इसमें दाना डालेंगे। तो मैं आपको दिखाता हूँ दाना मैंने कितना रखा हुआ है। एक मिनट रशीद, ये दोस्तों देखें, ये जो है, ये मेरा दाना मैं इनका ले आता हूँ। 2-2, 3-3 किलो के पैकेट बनवा के ला के इस थर्मोपोर के बॉक्स में, मीट वन का ये बॉक्स है, इसके लिए हमारे साथ ताउन किया है कामरान खलीली भाई ने। ये हम कामरान खलीली भाई से ले लेते हैं। तो ये जो है, ये हमारा दाना पड़ा हुआ है। अब हम ये सीढ़ी हमने लगा दी है ऊपर चढ़ने के लिए। अब ये जो हमारे रशीद बाबू जो हैं, हेड हैं, यहाँ पे अब ये जो है ऊपर चढ़ेंगे और जो है ये अब कोचिया को पानी दे रहे हैं, क्योंकि इसमें जो है अब ये बिल्कुल तैयार है। इनके ऊपर ये देखें, इनके ऊपर फूल आ गए हैं, ये सीड है। मैं बहुत देख के इनको खुश होता हूँ, मेरे पास कितना सीड होगा। ये रशीद बाबू ऊपर चढ़ गए हैं। ये कुनालियों में जो है, ये दोस्तों, ये जो कुनालियाँ होती हैं, ये हफ्ते में एक दिन जो है को अच्छी तरह धो के साफ कर दिया करें किसी भी सर्फ से या मैक्स वगैरह से। और उसके बाद अपने हाथों को बहुत अच्छी तरह धोया करें, क्योंकि ये परिंदे होते हैं, इसमें आके जो जर्म्स वगैरह होते हैं वो आपको इन्फेक्ट ना करें। तो उसके लिए आप अपनी जो है, अपने आप का पहला ख्याल करें। पर हमारे पास दोस्तों तकरीबन 10 या 11 कुनालियाँ हैं। इसको हम हर ऑल्टरनेटिव डे पे भर देते हैं पानी से। वीक में एक दिन को मैं चढ़ के धो देता हूँ, साफ कर देता हूँ अच्छी तरह। अच्छा, शाम में अक्सर दोस्तों मैंने देखा है, ये जो बड़ा वाला जो है, ये जो कूड़ा दही का पड़ा हुआ है, इसके अंदर आके मैंने अक्सर देखा है कि इसमें जो है कबूतर जो है
वो बहुत शौक से नहा रहे होते हैं। अच्छा दोस्तों, ये देखें, ये मेरा पहले तरपाल का मैंने शेड बनाया हुआ था, तो वो 1 से 1.5 साल चला और उसके बाद वो तरपाल मेरी खराब हो गई। तो अब मैंने ये जो है शीट का शेड बनवा दिया है। तो होपफुली ये जो है ये काफी टाइम निकालेगा मेरे पास, क्योंकि ये गमले मेरे बहुत छोटे छोटे मैंने लगाए थे और ये अब इनका वेट बहुत ज्यादा हो गया है। तो ये मैंने इसमें एक एक्स्ट्रा पाइप भी वेल्ड करा दिया था। ये पेंट होना है, हमारे जो एक फयाज भाई हैं वो गए हुए हैं आजकल गाँव छुट्टी पे, वो आएंगे तो इंशाल्लाह ये छोटा मोटा जो पेंटिंग का काम है छत पे, लाइट्स वगैरह मेरी काफ़ी ख़राब हुई हैं, तो होपफुली अब जो है मैं इंशाल्लाह मैं दे रहा हूँ। तो ये लाइट्स वगैरह जो है काफ़ी ख़राब हो गई हैं। लाइट्स वगैरह का छोटा मोटा काम है जो इधर होने वाला है, इंशाल्लाह वो भी कराऊंगा। कुछ मेरा प्लान हो रहा है दोस्तों, ये जो मेरे लोहे के पाइप्स लगे हुए हैं इनके ऊपर मैं प्लान कर रहा हूँ कोई लाइटिंग सिस्टम बनाऊँ ऐसा। ये जो है चंगेरियाँ वगैरह बाजार से लेके जिसमें आपका सब्जियाँ वगैरह रखते हैं, इनको उल्टा करके उसमें कोई लाइट का बनाऊं, तो वो भी मैं देखे बनाऊंगा, तो फिर आपके साथ इंशाल्लाह ज़रूर शेयर करूंगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो दोस्तों के साथ शेयर किया करें। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम किसी नई इंफॉर्मेशन के साथ आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अपने दोस्तों, रिश्तेदारों और गिरदोनवा में सब लोगों का बहुत सा ख्याल रखिएगा। शुक्रिया।